ये 3 लोगों को देखिए आप, ये तीनों अपने पैरों पर खड़े होने की हालत में भी नहीं है ना। देखिए आप ध्यान से, लगड़ाकर चल रहे हैं। शाहबाज, अरबाज और फैजल की वजह से शुक्रवार को नैन्सी वर्मा नाम की एक बच्ची की मौत हुई थी। लेकिन राह चलती हुई किसी बेटी के साथ अगर किसी ने छेड़छाड़ करके उसकी सुरक्षा में सेंध लगाने का कार्य करे क्या, तो अगले चौराहे पर उस ओहदे का इंतजार यमराज कर रहा होगा। तू ना जानदी कारोबार नहीं, जाली नंबर प्लेट लगी कार दी, सारे यार नहीं